आइए आशुलिपि क्यों और कैसे के बारे में थोड़ी जानकारी ले लें। अधिक से अधिक लोग शॉर्ट हैंड सीखने की ओर इसलिए अग्रसर होते हैं कि इसमें सरकारी नौकरियां पर्याप्त संख्या में सुलभ है। मैं अपने उदाहरण से लेता हूं। 1957 में मैं गाज़ियाबाद में था। स्टेनोग्राफर्स एग्जामिनेशन जब यूपीएससी का विज्ञापन आया तो उसके आधार पर मैंने भी एप्लीकेशन भर दी और ये निश्चय किया कि शॉर्ट हैंड पढ़ें, और मैं गाज़ियाबाद में एक कॉमर्शियल इंस्टीट्यूट में मार्गदर्शन के लिए गया। एक सप्ताह में मैंने 5 इसके चैप्टर पूरे कर लिए। उसके बाद इंस्ट्रक्टर से आगे बढ़ाने के लिए कहा तो उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा इस तरह शॉर्ट हैंड नहीं सीखी जा सकती है। तो मैंने कहा आप परीक्षा ले लीजिए, कौन सी कमी रह गई जो आप आगे नहीं बढ़ाना चाहते। तो उसने कहा तुम जैसे पढ़ने वाले लोग आ गए तो मुझे अपना कॉमर्शियल इंस्टीट्यूट बंद करना पड़ेगा। मैंने कहा चलिए उस अपना इंस्टीट्यूट चलाइए और मैं अपने आप इसको पढ़ लूँगा। कॉमर्शियल इंस्टीट्यूट में बैठे हुए अधिकांश लोगों की प्रवृत्ति यही होती है कि अधिक से अधिक इसमें समय लगाया जाए। इसका कारण ये होता है कि बहुत सारे विद्यार्थी 80% के लोग इसमें से कोर्स करते करते छोड़ जाते हैं। इन कमियों को नहीं होना चाहिए, इसके लिए हमें पूरा प्रयास करना चाहिए। इसलिए अब सवाल है आशुलिपि पढ़ें तो कैसे पढ़ें और क्या पढ़ें। इसके लिए मेरा सुझाव आपसे यही है कि यदि आपको आशुलिपि स्वयं पढ़ने में कोई कठिनाई होती है तो आप उस सीडी का सहारा लीजिए। इसके लिए पर्याप्त सामग्री तैयार की गई है। अच्छा आशुलिपिक प्रशिक्षक ना मिले तो स्वयं पढ़ें और सीडी का सहारा लें ताकि आप शीघ्र से शीघ्र इसमें सफलता हासिल कर सकें। शॉर्ट हैंड सीखने के लिए जिन अच्छी पुस्तक अपनाएं जो विशेषज्ञ द्वारा लिखी गई हो और सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त हो, जिसके आधार पर सहायक पुस्तकें और ऑडियो सीडी आदि उपलब्ध हो ताकि आपका भरपूर मार्गदर्शन हो सके और शीघ्र अपने लक्ष्य को आप प्राप्त कर सकें। सही ढंग से कुर्सी पर बैठे और मेज पर शॉर्ट हैंड की कापी, नोटबुक जिसे कहते हैं, रखकर बाएं हाथ से कापी को दबाएं और दाएं हाथ से लिखें। आरंभ में पेंसिल का प्रयोग कर सकते हैं, इसके बाद आप धीरे धीरे पेन का प्रयोग कर सकेंगे। बाएं हाथ से कापी को दबाने के अलावा अंगूठे से और पहली उंगली से पन्ना पकड़ने का अभ्यास करें और धीरे धीरे उसे ऊपर सरकाते जाएं ताकि पन्ने पलटने में आपका समय नष्ट न हो। इसका विस्तृत विश्लेषण हमारे विवरण अध्याय 21 में दिया गया है विशिष्ट आशुलिपि में। प्रत्येक अध्याय को गहराई से पढ़ें और उसके सिद्धांतों को पूरी तरह से याद करें और उन पर अमल करें। आगे बढ़ने के साथ साथ पिछले पाठों को ही दोहराते जाएं। ऐसा न हो कि आप आगे बढ़ें और पिछला सब छूटता जाए। ऑडियो सीडी का प्रयोग करें। पाठों को समझने के लिए, अभ्यास करने के लिए बार बार उनका प्रयोग करें। शब्द चिन्हों, शब्दाक्षरों, संक्षिप्ताक्षरों का सही तरीके से गति पर उन पर अभ्यास करें। इसके लिए पर्याप्त मात्रा में सीडी उपलब्ध है। अध्याय 1 से हम आरंभ करते हैं। अध्याय 1 में आपको व्यंजन रेखाओं के बारे में बताया गया है। जैसे देवनागरी लिपि हमारी स्पष्ट लिपि है, सबसे ज़्यादा विश्व में भाषाओं में सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि मानी गई है क्योंकि यह संस्कृत से निकली है। व्यंजन रेखाओं के बारे में स्पष्ट रूप से लिखा है हमारे पास। पहला है कवर्ग, का ख ग घ ङ। दोबारा इसको रिकॉर्ड करते हैं। आशुलिपि के बारे में जानने के लिए यह आवश्यक है कि आप पहला इसका गहराई से अध्ययन करें। आशुलिपि सीखने से पहले इसके बारे में जानकारी लेना आवश्यक है।
आप आशुलिपि क्यों सीखना चाहते हैं, ये तो सबको पता है। अधिकांश लोग शॉर्ट हैंड इसलिए सीखते हैं कि इसमें सरकारी नौकरियां पर्याप्त संख्या में उपलब्ध हैं। इतना ही नहीं, नीचे से लेके उच्च तक प्रथम श्रेणी के गजटेड क्लास 1 पोस्ट तक आपको सीधी भर्ती द्वारा मिल सकते हैं, बशर्ते आपकी योग्यता उसके अनुसार हो। न्यूनतम स्तर के लिए आपको 80 शब्द प्रति मिनट पास करना पड़ता है। शैक्षिक योग्यता केवल इंटरमीडिएट रखी गई है, लेकिन पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स और कई संस्थानों में, सरकारों में, कोर्टों में ग्रेजुएशन इसके लिए मांगते हैं। ग्रेजुएशन आप किसी भी विषय में हो सकते हैं। उसके बाद आप शॉर्ट हैंड की स्पीड 80 शब्द करते हैं तो आपको स्टेनोग्राफर ग्रेड डी का पद मिलता है। 100 शब्द पर आपको स्टेनोग्राफर सी का मिलता है। उसके ऊपर आप असेंबली रिपोर्टर जा सकते हैं 140 शब्द प्रति मिनट पर। 160 शब्द प्रति मिनट पर आप संसदीय रिपोर्टर बन सकते हैं, जो प्रथम श्रेणी का गजेट पोस्ट है। IAS ऑफिसर के बराबर आप सीधे एंट्री कर सकते हैं और जॉइंट सेक्रेटरी तक आपका ये पद जाता है। हमारे बहुत से विद्यार्थी इस समय इस सचिव, उप सचिव या जॉइंट सेक्रेटरी के पद पर पहुँचे हैं। अब शॉर्ट हैंड सीखना है, कैसे सीखना है ये जानना बहुत ज़रूरत है। शॉर्ट हैंड की पुस्तक कौन सी लें, ये बहुत आवश्यक है। शॉर्ट हैंड की पुस्तक ऐसी पढ़ें जो किसी विशेषज्ञ द्वारा लिखी गई हो, जिसमें सहायक साहित्य उपलब्ध हो, जिसके आधार पर आपको ऑडियो CD वगैरह, ऑडियो एड्स, इलेक्ट्रॉनिक एड्स अवेलेबल हो। इसे आप स्वयं भी पढ़ सकते हैं, और यदि आप स्वयं पढ़ने में सक्षम नहीं अनुभव करते तो आप सहायता ले सकते हैं विशेषज्ञों की, या ऑडियो CD का सहारा ले सकते हैं। आशुलिपि का प्रशिक्षक बिना भाषा विज्ञान के वैसे ही है जैसे शरीर विज्ञान से अनभिज्ञ डॉक्टर। ए टीचर ऑफ स्टेनोग्राफी विदाउट द नॉलेज ऑफ लिंग्विस्टिक्स इज लाइक ए डॉक्टर विदाउट द नॉलेज ऑफ ह्यूमन एनाटॉमी। जैसे शरीर विज्ञान जब पता नहीं है तो डॉक्टरी कैसे कर सकता है, इसी तरह से भाषा विज्ञान की जानकारी नहीं है तो वह कभी भी कुशल, हमारा अच्छा प्रशिक्षक नहीं बन सकता। शॉर्ट हैंड सीखने के लिए अच्छी पुस्तक अपनाने के बाद आपको शॉर्ट हैंड की कापी होती है जो 5 इंच की चौड़ाई, 5 या 6 इंच की चौड़ाई होती है, उसका प्रयोग करना चाहिए। उसके साथ आरंभ में पेंसिल का प्रयोग करना चाहिए। बाद में आपको स्पीड बढ़ाने के बाद पुस्तक समाप्त करने तक आपको अनुभव हो जाएगा और आप पेन का प्रयोग कर सकते हैं। सही टेबल और आपका कुर्सी पर बैठें, टेबल पर लिखें। बाएं हाथ से कापी को टेबल पर रखकर दबा के रखें और अंगूठे और पहली अंगुली से पन्ने पलटने का भी धीरे धीरे प्रयास करें। ये धीरे धीरे आपकी आदत बन जाएगी। इसका विस्तृत उल्लेख अध्याय 21 विशिष्ट आशुलिपि में दिया गया है। प्रत्येक अध्याय को ठीक ढंग से पढ़ें और उसके सिद्धांतों पर पूरी तरह से अमल करें। आगे बढ़ने के साथ साथ पिछले पाठों का अध्ययन दोबारा तिबारा चौबारा करते रहें ताकि उनको आप ना भूलें। ऑडियो CD का प्रयोग इसमें बहुत ही लाभदायक है और आप किसी प्रशिक्षक की अपेक्षा 10 गुना ज़्यादा काम अपने घर पर बैठकर कर सकते हैं। पाठों को पूरी तरह से समझने का अभ्यास करें, केवल रटने से काम नहीं चलता। इतनी बड़ी भाषा को कोई रट कर अपना कंट्रोल कर ले, उस पर काबू कर ले, ऐसा संभव नहीं है। इसलिए भाषा विज्ञान के तरीके से इसका अध्ययन करेंगे तो शब्द चिन्ह, शब्दाक्षर, संक्षिप्ताक्षर, इनका सही तरीके से अध्ययन और अभ्यास करने से आपको शीघ्र सफलता मिलेगी। पहला अध्याय हमारा इतिहास का है। इतिहास के बारे में पुस्तक में विस्तार से दिया गया है, इसको यहाँ बताने की आवश्यकता नहीं है। अध्याय 2 में हमारे पास व्यंजन रेखाओं का प्रयोग है। यो तो सारी दुनिया की जितनी भी भाषाएं सब ज्यामितीय व्यंजन रेखाओं पर ही आधारित होती हैं, लेकिन कोई भी लिपि ऐसी नहीं है जिसके द्वारा तीव्र गति से लिखा जा सकता हो। लॉन्ग हैंड से आप ज़्यादा से ज़्यादा 40 या 50 या 60 शब्द प्रति मिनट तक लिख सकते हैं, इससे अधिक नहीं। लेकिन आशुलिपि का लक्ष्य है वक्ता के भाषण को उस गति से लिख सकना जिस गति से वह स्पष्टता से बोल सकता है। इसलिए संसद के भाषणों का, स्पीचेज का, कमेटी की रिपोर्टिंग का, कोर्टों के, न्यायालयों के जजमेंट का,
इनको लिखने का काम सारा स्टेनोग्राफर करता है या रिपोर्टर करता है। अध्याय 1 में हमें बताया गया है सीधे कि कवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, चवर्ग, पवर्ग 5 वर्ग व्यंजन हैं देवनागरी लिपि में। कादयो मांता स्पर्शा क से मौ तक के व्यंजन स्पष्ट व्यंजन माने गए हैं पाणिनि सूत्र के अनुसार। इसी क्रम में हम आशुलिपि को भी सीखते हैं। व्यंजन अलग हैं, स्वर अलग हैं, वही क्रम हम आशुलिपि में भी अपनाते हैं। व्यंजन हमारा शरीर है और स्वर हमारी आत्मा है। बिना व्यंजन रेखाओं के स्वर काम नहीं कर सकते, बिना स्वरों के व्यंजन रेखा नहीं काम कर सकती। इसलिए दोनों का समन्वय, दोनों का सहयोग अति आवश्यक है। इसी तरह से जैसे आदमी में जब तक उसमें प्राण नहीं होते तब तक वो शरीर मृत होता है, उसी प्रकार आशुलिपि की व्यंजन रेखाएं भी मृत हैं जब तक उनको प्राण न दिया जाए, स्वरों के रूप में प्रयोग न किया जाए। आशुलिपि की व्यंजन रेखाएं हमारी 2 प्रकार की होती हैं। एक तो सरल या सीधी या इंग्लिश में स्ट्रेट स्ट्रोक्स कहते हैं इनको। दूसरी हमारे पास है वक्र रेखाएं या टेढ़ी रेखाएं या कर्व स्ट्रोक्स। व्यंजन रेखाओं को 3 दिशाओं में लिखा जाता है। एक तो ऊपर से नीचे को, जिनको हम कहते हैं अधोमुखी डाउनवर्ड स्ट्रोक। दूसरी हमारी रेखाएं ऊर्ध्वमुखी अपवर्ड स्ट्रोक, नीचे से ऊपर को लिखे जाने वाली। तीसरी हमारी रेखाएं हैं समतल यानी हॉरिजेंटल, जिनको पड़ी रेखाएं भी कहते हैं। तो कवर्ग व्यंजन हमारा समतल रेखाओं से बना हुआ, समतल इनको लिखा जाता है। क ख ग घ पूरा कवर्ग का उच्चारण, पूरे वर्ग का उच्चारण हमारा कंठ से होता है। इसलिए आशुलिपि में इसके लिए केवल एक व्यंजन रेखा गई है। अंतर सिर्फ इतना है कि हल्की रेखा को हल्के से लिखा जाता है, गहरी रेखा को जोर से बोला जाता है। यानी जो ध्वनि जोर से बोली जाती है उसको गहरा लिखते हैं, हल्की बोले जाने वाली ध्वनि को हल्का लिखते हैं। क और ख में भेद करने के लिए क को काट के हम ख बनाते हैं, ग को काट के घ बनाते हैं। ये महाप्राण ध्वनियाँ कहलाती हैं। क अल्प प्राण है, ख महाप्राण है। उसी तरह से ग हमारा सघोष अल्प प्राण और घ सघोष महाप्राण। वॉइस्ड और वॉइसलेस इनका कहा गया। वॉइस्ड माने गहरा और वॉइसलेस माने हल्का। इसी तरह से हमारे टवर्ग व्यंजन है, सवर्ग व्यंजन है, तवर्ग व्यंजन है, पवर्ग व्यंजन है। इनका अभ्यास आप अध्याय 1 से देख के करें। पहले कवर्ग के व्यंजनों का अभ्यास करें। पहली पंक्ति में 6 से 7 या 8 आउटलाइनें लिखें और उनको दूसरी, तीसरी, चौथी इन लाइनों में हॉरिजेंटली बाएं से दाएं और लिखते जाएं। बाएं से दाएं हाथ को लिखते जाएं। जैसे आशुलिपि की कापी हमारी है, उसमें लाल लाइनें इसीलिए बनी होती है ताकि आप पेंसिल का भी प्रयोग करें या पेन का प्रयोग करें तो हमें एक बिंदु भी लगाएंगे, हल्का बिंदु, तो वह भी हमें दिखाई देता है स्पष्ट रूप से। व्यंजन रेखाओं का अभ्यास करने के बाद हमारे पास है ये कवर्ग 5 वर्ग व्यंजनों के अभ्यास के बाद हमारे पास है य, र, ल, व, श, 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 ह। ये 8 व्यंजन है जिनका बहुत ज़्यादा प्रयोग अन्य व्यंजनों के साथ होता है। इसलिए य और व हमारे पास अर्ध स्वर माने गए हैं। यह ए और ये की जगह ये आते हैं, इसलिए अर्ध स्वर माने जाते हैं। य, र, ल, व और ह, ये 5 व्यंजन हमारे ऊर्ध्वमुखी कहलाते हैं, ऊपर को लिखा जाते हैं। इनका एंगल धरातल से 30 डिग्री पर होता है। ऊपर से नीचे लिखे जाने वाले हैं पवर्ग, पहले प है तो पवर्ग हमारा 45 डिग्री पर होता है करीब, और हमारा टवर्ग हमारे पास 90 डिग्री पर होता है, चवर्ग हमारे पास 60 डिग्री पर होता है, कवर्ग हमारा धरातल पर पड़ा होता है 180 डिग्री के हिसाब से। तो इनका अभ्यास पुस्तक से करें और इन सारे वर्गों का पूरी तरह से अभ्यास करके फिर हम व्यंजनों को जोड़ना सीखेंगे। जोड़ने के साथ साथ हम इन पर अगले पाठ में फिर स्वर लगाना आपको बताएंगे।